चलो चला जाए भाई, सुबह हो गई, लेट हो जाएगा वरना। ला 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 ला। शूज पहनते शूज। अब इसको MG3 खरीदा, MG3। अरे कल आ रहा था, अच्छी गाड़ी है वो तो। MG नहीं 3 नहीं, ये अभी जो नया ये आया ना, जो क्या उसको बोलते हैं, इलेक्ट्रिक वाला, जिसमें सीट अच्छा है, सोने। हाँ जो भी है, क्या नाम है? बैटरी का फंक्शन ज्यादा है ना, क्या है? क्या है? बैटरी, तुमको बैटरी का पैसा नहीं देना पड़ रहा है। अच्छा, तू तो वसूली करते रहेगा। हाँ, लेकिन वो साला पेट्रोल वाला हो रहा है। दोनों तरफ से, चाहे तुम एक बार पैसा दे दो या फिर तुम वसूली करवाओ, नहीं चलेगा फिर भी पैसा लेगा। और उसका तो पेट्रोल से भी महंगा पड़ रहा था। हम ये सब भी थोड़ा तो गाड़ी खड़ा रखेगा फिर भी बोलेगा 4500 रुपये महीना। वो अलग, गाड़ी का अलग तुम EMI भरेगा, वो तेल का बैटरी का EMI अलग, और चार्ज करने में पैसा अलग। वही जाने भाई क्या है नहीं है, हमको तो ईवी लेना नहीं है। 41% कर रहा है। हाँ डाउन करो साला, यही इतना डाउन हो जाए कि 3-4 लाख रुपया तुम लोग नहीं, डाउन हो जाता है, लेकिन उसके बाद डाउन जानबूझ के करता है, पता है क्यों? सेल फिर बढ़ जाएगा, समझे? सेल बढ़ाने के लिए ही डाउन करता है। तुम यहाँ अभी पे देखो, यहाँ से है ना, यहाँ आया, जो बीच में पकड़ लिया, हाँ तो ठीक है। है। अभी जैसे थार का था ना, थार का जो 3 डोर मॉडल था ना, वो क्या था, 1.5 लाख तक डिस्काउंट दिया, ठीक है ना? स्टॉक खत्म हो गया, फिर से वेटिंग में, अब मिल ही नहीं रहा है। अब भाई लोग लेने के लिए परेशान कर। डाउन करो, 2-3 लाख रुपये डिस्काउंट दे दो गाड़ी। डिस्काउंट अच्छा, अगर गाड़ी है, अगर जो मतलब मार्केटेड गाड़ी है और अच्छा मतलब सब है, तो अगर डाउन गया तो उतना वेट नहीं करना है और डाउन जाना, डाउन गया तो आप ले सकते हैं। तो अब चला जाए, सारा चीज़ तो ले लिए हैं। i20 में डाउन जाएगा, नोट 20 में बताना। हम तो देखते नहीं हैं आजकल, यही देखते होंगे ज़्यादा, i20 इनको लेना है। अरे हम हर वीडियो देखते हैं, 40 वीडियो का मेरा वॉच लिस्ट है। हाँ तो हम नहीं देखते हैं, हम आजकल नहीं देखते हैं, आजकल हम इसी में व्यस्त हैं। ना हो के भी ये तो गाड़ी ओ 7-3-10 बजे तक मेरे को पहुंच जाना चाहिए। बस से जाना है ना, और अभी तो टोटो थोड़ा बहुत, इतना ठंडा तो अभी झेल ही सकते हैं। क्या निकालना है गाड़ी, चला पाइएगा इतना ठंडा? तब बस वहाँ तक चलिए, रोड तक। मोबाइल का भी ऐसे भी कुछ कॉल वॉल नहीं आएगा आपका। बाबा सेंडो गंजी में को ठंडा लगेगा ना। यहाँ पास गजब के स्पीड चलता है, पता है क्यों चलता है? यहाँ पास आते हैं, यहाँ पास गजब का स्पीड चलता है 5G। इसके पीछे का रीज़न मिल जाएगा, कुछ दिन में तो मिल ही जाएगा। इसके पीछे का रीज़न वो देखिए, वो है वो टावर, वो देखिए है वहाँ, इसलिए हम लोग का नहीं पकड़ता। वहाँ है टावर, वो टावर है जियो का। अरे साला, इधर बिल्डिंग पे बिल्डिंग हो जाता है। हाँ, हम का ब्लॉक होते जा रहा है धीरे धीरे। नहीं, उसके बाद तो कोई अपडेट नहीं आया, वही तो है लास्ट अपडेट। ठीक है, अरबान तो ये का है। यहाँ से किधर जाना ठीक रहेगा बाबा? यहाँ से किधर जाना ठीक रहेगा? बस पकड़ना है तो तुम करप्टोल अगर ही जाएगा। नहीं, काटा टोली ही चल जाता है। ठीक है तो? ठीक है। अरे 100 का चेंज होगा ना दादा? कहाँ जाइएगा? हम तो जाएंगे जेल मोड़ में। चलिए ठीक है भाई। भाई जल्दी निकलने का सोचे थे, लेकिन यार ठंड ही इतनी जोर की लग रही थी। माय गॉड नहीं है यार, ठंडी इतना जोर का लग रहा था कि भाई निकल नहीं पाया। फिर 2 टी-शर्ट पहने,
तो निकल पाए हैं। टाइम से पहुंच जाना चाहिए अगर तुरंत बस मिल गई। कहाँ जाएगा भाई? जमशेदपुर। तो यहाँ से सीधा नामकुम टाटी सिल्वे की ऑटो मिलती है, आगे से टाटा की बस मिल जाएगी। 2 रास्ते हैं वहाँ जाने के बस से। एक तो अभी आदित्यपुर की नहीं मिलेगी, आदित्यपुर गम्हरिया होते हुए आदित्यपुर और स्टेशन तक जाती है, टाटा नगर जंक्शन तक। और एक जो है मानगो जाती है, तो अभी मानगो वाली ही मिलेगी जहाँ तक मेरे को लग रहा है। थोड़ा दूर जाने के बाद मेरे को टी शर्ट उतारना ही पड़ेगा। और उधर जाने के बाद तो लिटरली गर्मी ही होगा, यहीं से बता रहे। एक और स्टैंड है एसी बस स्टैंड, वहाँ से एसी की गाड़ी मिलती है, यहाँ नॉन एसी मिलेगी। फेयर में 100 रुपये का अंतर होता है, वो नॉन स्टॉप जाती है। ओह मेरा शिवलिस खुल गया। शिवलिस बांध लो फिर देखा जाएगा। टाटा की बस, टाटा ऐसा बस में बैठूंगा मैं अभी तो कितने बजे पहुंचूंगा? रांची से टाटा खाली बस है, वो भी कंडीशन वाली बस नहीं है, पता नहीं कितने बजे पहुंचाएगी। लेकिन दोस्त इसमें बैठना सिर्फ नहीं। बाबा सही कर रहे थे, एसी बस में चले जाना चाहिए था, यहाँ नहीं आना चाहिए था मेरे को। ये बस झेला देगी, अंदर जाके ही देखते हैं कोई बस होगी तो। इसके नेक्स्ट तो होना चाहिए बस, लेकिन प्रोबेबली वो 7:30 आसपास हो गए, हाफ एन आवर। ये लोग बोल रहे हैं इलेक्शन के कारण गाड़ियाँ कम चल रही है यार, जैसा तैसा है, झला देगा ये लोग। जाते जाते तो मेरे को 11-12 बजा देगा। यहाँ से एसी बस स्टैंड चलते हैं हम यहाँ से सीधा। अभी पता नहीं वहाँ की गाड़ी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। ये लोग इतना रुकते रुकते जाते ना यार, एक तो खाली था यहाँ पर नहीं मिलेगा। यहाँ से नहीं जाएंगे तो ऑटो वाले भैया मेरे लिए स्ट्रेट जा रहे हैं।
बाइक से। अभी इलेक्शन के कारण बस का बहुत ये है, बस वहाँ से नॉन एसी सब बच्चा मिला नहीं, सब भरेगा तब। हाँ वैसे सब चल गया है, सब पकड़ लिया, इलेक्शन के सब पकड़ लिया। बहुत बचा हुआ है। हाँ अभी है और अभी नज़दीक नहीं आया ना, लेकिन जितना पकड़ा आ रहा है सबको आइए रखिए गाड़ी। आप नहीं पकड़ा है तो पकड़ा। और जानबूझ के अभी खड़ा कर देता है ना कि नहीं पकड़ा है तो चलाएंगे हम। आ तो गए यहाँ, कितने बजे की बस होगी? जाइए बस। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। सामने है। हाँ हाँ देख, लीजिए। अंकल जी अच्छे थे, क्योंकि मैंने जब बस स्टैंड बोला तो इन्होंने बोला पास में है क्या बैठिएगा। अननोन लोग होते हैं तो बैठा लेते हैं यहीं, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि मुझे इसी बस स्टैंड जाना है। और जाने के बाद क्योंकि कोई सवारी नहीं थी स्टेशन की, तो उन्होंने मेरे को यहाँ तक छोड़ दिया। अब यहाँ देखते हैं बस कितने बजे हैं, मिल जानी चाहिए। यहाँ ऑनलाइन का दिक्कत है, यहाँ ऑनलाइन का दिक्कत हो सकता है, क्योंकि अगर मेरे को काउंटर से कटाना पड़ा तो पता नहीं ऑनलाइन लेंगे कि नहीं वो लोग। एक गाड़ी तो दिख रही है। टाटा जाना है? कहाँ से? वहीं टिकट लेनी होगी। एक नंबर काउंटर। एक नंबर काउंटर ऑनलाइन हो जाएगा ना पे? एक नंबर काउंटर से टिकट मिलेगी। ये है गाड़ी, पहुंचा दे तो अच्छी बात है। वैसे थोड़ा लेट भी हो जाएगा तो सर को बोल देंगे, सर बस में लेट हो गई, अभी बस मिल नहीं रही थी। लग तो नहीं रहा है ऑनलाइन मिलेगा, देखते हैं पूछते हैं। भैया ऑनलाइन होगा क्या? हाँ जाइए, गाड़ी में बैठिए यहाँ। 22 नंबर। चलो भैया ने तो बोला गाड़ी छूटने वाली है तो बैठ जाइए 22 नंबर में, देन वहाँ ऑनलाइन ले लेंगे। ओह 22 ना? पता नहीं 23 हाँ, 22 आपका दिया। हाँ, एक मिनट बैग रख लेते हैं, देन बैठते हैं।
बोले तो देखते हैं हम आपके बाद क्या होता है। गाड़ी तो मिल गई है और खुल भी रही है सही टाइम पे। कौन पड़ा कहाँ पानी है बस यार ऑनलाइन करें 22 आप बोले थे। 22 आपका 23 आप हमको दीजिएगा डेढ़ से हम बताएं। देखिए 9 गूगल पर डालिएगा, फ़ोन पर नहीं है। ठीक है। हाँ बोलिए। 91100 91100 22 इधर है भैया 22 155 155। अपराजित भौमिक 10 बजे कितना 350 350। 10 बजे पहुँचा दीजिएगा। आपका हो गया सर? हो गया भैया। चलो टिकट हो गया, विंडो सीट मिल गई, 10 बजे पहुंचा भी रहे हैं। ऑफिस 10:30 अगर मान को छोड़ेगी तो 11 बज ही जाएंगे। ठीक है। फाइनली जमशेदपुर तो पहुंचा दिया 10 बजे। थोड़ा हसल है, यहाँ से फिर मेरे को जाना पड़ेगा आदितपुर ऑटो लेके। रैपिडो भी इंस्टॉल करूँगा, नहीं इंस्टॉल करके जाना होगा। इससे अच्छा ऑटो बैठता हूँ, कुछ खा पू लूँगा। एक सप्ताह में देखो मेरा टूथलेस का हालात गंदा हो गया पूरा। साफ करना होगा इसको तो दिन फिर निकलेंगे। धुलवाना होगा इसको, इसका ऑयल चेंज भी करना है। ऑयल आ चुका है, ऑयल चेंज करना है इसको। थोड़ा सर्विस सेंटर भी घुमा के लाना होगा। एक सप्ताह से खड़ा था, देखते हैं कोल्ड स्टार्ट होता है कि नहीं। वैसे भी बहुत दिन से ऑयल चेंज नहीं हो गया। वाह, अरे अरे अरे, चल चल चल। वाह, चलो। फ़ोन करना है।
स्टॉप रिकॉर्डिंग। हेलो, हाँ हेलो, हाँ हाँ बोलिए ना, बोलिए ना। ठीक है, बस निकल रहे, आ रहे आपके पास। ठीक ठीक। कोर्ट से फोन आ गया, वहीं के लिए निकल ही रहे थे। चलो कोर्ट से आते हैं पहले तो। उसके बाद इसका कोर्ट का काम तो हो गया है। अब यहाँ से जाएंगे सर्विस सेंटर। आईना कौन टेढ़ा कर दिया, इतना टाइट कर दिया है। तो सर्विस सेंटर में हमको ढीला कर दिया। गाड़ी का हालात तो एकदम चला है। क्रॉस किया जाए, पैदल का बहुत मुश्किल है, कोर्ट में लगा नहीं सकते। इलेक्शन के चलते जगह जगह पे चेकिंग, इसलिए जाम है।